चल छोटे, आज बहुत बड़ी चोरी करते। ए जी मैं भी चलूंगी ना। नहीं, तुम आती हो और हमारा सारा काम बिगाड़ देती हो। ए जी प्लीज ले चलो ना, मैं कोई काम नहीं बिगाड़ूंगी। भैया ले चलो ना भाभी को। ठीक है चलो। चल। इतनी ठंड में कोल्ड ड्रिंक पियोगी तो खासोगी ना। अगर चोरी करते हो खांसी ना तो सोच लेना। ठीक है जी। चलो। तुम फिर से कोल्ड ड्रिंक पीने लग गई, फेंको उसको। जी। चलो अंदर। कौन है रे? ये कैसे चोर थे साले? हट। दिन भर खांसती रहती हो, बोला था ना कोल्ड ड्रिंक मत पिया करो। तुम्हारी खांसी की वजह से मार खाते खाते बचे। पर ये देखो मैं डायमंड प्ले बटन लाई। तो इसका क्या अचार डाले हम? किस किस को कोल्ड ड्रिंक पीने से खांसी आती है तो कमेंट में जरूर